हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं डाबर हनीटस सिरप के बारे में। डाबर हनीटस एक आयुर्वेदिक खांसी की दवा है। इस सिरप का यूज खांसी के लिए किया जाता है, जैसे कफ वाली खांसी के लिए, सूखी वाली खांसी के लिए, खांसी और गले की जलन के लिए, सर्दी, गले की खराश और संक्रमण कफ के लिए। इन सब में आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं, अन्यथा आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की देख रेख में ज़रूर लें। धन्यवाद।